जनवरी पट्ठों की आपको लाड़ दिखा रहे, इसमें 17 फीमेल और एक जो ना मेल। माशाल्लाह बहुत ही सेट प्यारा लेके आए आप दोस्तों की फरमाइश के मुताबिक। अच्छी चीज़ें और नस्ली माशाल्लाह गोड फार्मिंग करें और तोता फेस में ये जानवर ये देखें नहीं माशाल्लाह। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर ज़रूर करें। बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो होने वाली और रेट बिल्कुल मुनासिब है इंशाल्लाह ताला। आपको बहुत ही सस्ते जानवर मिलेंगे इंशाल्लाह ताला। बकरा भी साथ है, ब्रीडर इनका एक ब्रीडर है, 17 फीमेल, टोटल ये 18 जानवर हैं। ये देखेंगे एक एक फ़ीमेल चेक करें, बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ें हैं। सजावल गोड फार्म डेरा गाजी खान के हमारी लोकेशन है और नंबर मेरा आप लिख लें 0316 74 78 083। इस नंबर पर रब्ता करें और कार्गो ऑल पाकिस्तान के अंदर अवेलेबल है इंशाल्लाह ताला। ये लोकेशन है हमारी सजावल गोड फार्म की। टोटल 18 जानवर, रेट सिर्फ 15-15 हज़ार रुपया फाइनली प्राइस होगी। डिमांड करें तो 25,000 30,000 रुपये डिमांड करते हैं। डिमांड वाली बात नहीं है आपके सामने। पिछले साल जो रेट चल रहा था गोश्त का 900 रुपये हमारे डेरा गाजी खान के अंदर, अभी इधर भी 1200 रुपये किलो गोश्त लगा हुआ है। मिसाल के तौर पे आप टैडी बकरी लेते हैं, पिछले साल 12,000 की मिल रही थी, अभी इस साल वो 15,000 की टैडी बकरी मिल रही है। उसका भी खर्चा सेम है और इसका भी खर्चा सेम है, क्योंकि उसका बच्चा सेल होगा 10,000 रुपये का 6 महीने का, इसका बच्चा सेल होता है 20,000 रुपये का 6 महीने का। अब ये देखें किस में ज़्यादा फ़ायदा है। मेरे बेबी इसमें बहुत ही ज़बरदस्त फ़ायदा है और इसकी पूरे पाकिस्तान के अंदर मार्केट है। नायाब चीज़ है इंशाल्लाह ताला। आपको 15-15 हज़ार में बिल्कुल मुनासिब बकरा भी साथ देंगे। ये देखें जी, अक्सर पट्टे क्रॉस हुई बड़ी है बड़ी, और पट्टें जितनी भी है क्रॉस होने वाली हैं। बीच में चांद दाने जो छोटे हैं वो प्योर गुलाबी में है। ये देखें जी, फेस चेक करें मेरे भाई पट्ठों का। ये देखें जी, लोगों वाला काम नहीं, अपने जानवर हैं और अपने फार्म के जानवर हैं। जैसे लोग होते हैं ना वीडियो को जूम करते हैं। ये देखें जी, ये हमारा धंधा, ये काम नहीं है। आपके सामने इंशाल्लाह ताला बिल्कुल क्लियर बात करेंगे। और जैसे कांज जानवर होते हैं वो कांज भी नहीं है, सारे साफ़ सुथरे। ये देखें जी, और जितने भी जानवर हैं सब के जो है ना 2-2 थन हैं, किसी के 4 थन भी होते हैं। और ये देखें जी 2 थन वाली बकरियां सारी इंशाल्लाह ताला बिल्कुल साफ़ सुथरे जानवर, कोई शिकायत वाला जानवर नहीं होगा इंशाल्लाह। बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो होने वाली है, बाकी आप दोस्तों की मर्ज़ी है। और इसका हम जो ना छोटा बच्चा भी 10,000 रुपये का सेल करते हैं, जो 2 महीने का होता है। 6 महीने का 20,000 से कम सेल नहीं होता। गोड फार्मिंग करें मेरे भी, बहुत ही ज़बरदस्त लाट है। तो अगर आप ये रखेंगे ना, आपकी इंशाल्लाह ताला आपको 6 महीने में बचत नहीं है कि अगले 6 महीने में इंशाल्लाह आपको बहुत ही बचत आएगी। 2 बच्चे देती है माशाल्लाह, बच्चों के पैसे 2 भी देती हैं, 1 भी देती हैं, 3 भी देती हैं। पट्टे इसमें 20-20 हज़ार वाले भी मौजूद हैं। ये देखें जी, बकरा भी इसके अंदर 25,000 रुपये का मौजूद है। जानवर सारे साफ़ सुथरे, कान देखें, लंबाई लेंथ आपके सामने है। ये देखें जी, 15-15 हज़ार में मेरे भाई फाइनल प्राइस, ठीक है। नंबर मेरा ऊपर दिए हुआ रब्ता कर सकते हैं। लोकेशन हमारी डेरा गाजी खान है और कार्गो ऑल पाकिस्तान के अंदर अवेलेबल। सबसे छोटी पार्टी ये खड़ी हुई है। आप मंडी में चले जाएँ, यही इसी तरह की चीज़ भी आपको 10,000 रुपये की कोई नहीं देगा। ये देखें जी, सबसे छोटी पार्टी ये खड़ी हुई है। बाकी ये पट्टे आपके सामने हैं, एक एक दाना आप चेक करें माशाल्लाह, बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ें और नायाब चीज़ें हैं। और ये देखें जी, सारा लाट चेक करें और जो मर्ज़ी से इनको खिलाना चाहते हैं आप खिला सकते हैं। ये बकरा भी आपके सामने खड़ा हुआ है, 17 फीमेल और 1 मेल। ये न्यू लाट है, 27 तारीख है आज, 6वां महीना 2021 की न्यू वीडियो है। ये देखें जी, अगर कोई भी दोस्त एक लेता है फिर 18,000 रुपये की भी है, 20,000 रुपये की भी है, 15,000 बिल्कुल जायज़ है। बाकी मार्केट आप घूम लें, कोई भी आपको 15,000 रुपये का इस तरह का जानवर नहीं देगा। ये सिर्फ सजावल गोड फार्म की ऑफ़र है। जो भी पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह ताला उसके माल घर पहुंचेगा। ये देखेंगे, जो भी दोस्त इंटरेस्टेड हैं वो रब्ता करें। बाकी जो दूसरे लोग हैं तंग करते हैं वो बेशक कॉल ना करें। जो भी दोस्त इनको जानते हैं, इनकी गोड फार्मिंग करते हैं, वो ज़रूर रब्ता करें इंशाल्लाह। अगर हमसे कमी पेशी मज़ीद होगी 100 दोस्तों की और भी कर लेंगे। ये पार्ट अगर आप अकेले लेते तो 22,000 रुपये की है। फेस देखें इनका, कान देखें, लंबाई, अभी से इनकी लंबाई लेंथ चेक कर लें, दांतों में बिल्कुल खीरी हैं। इनकी लंबाई देखें, लेंथ आपके सामने बढ़ने वाली चीज़।